सत्य परेशान हो सकता है, लेकिन पराजित कभी नहीं होता। आज शायद झूठ जीतता हुआ दिखाई दे रहा है। आज शायद गलत लोग आगे बढ़ते नजर आ रहे हैं और तुम्हें लग रहा है कि सच्चाई का कोई मूल्य ही नहीं रहा। लेकिन सुनो, भगवान शिव कहते हैं, सत्य को हराया नहीं जा सकता, उसे सिर्फ कुछ समय के लिए दबाया जा सकता है। हे मानव, तू सत्य के मार्ग पर चल रहा है।